All of you, so myself Chandrika Ratnawar, we are going to study mathematics class 3rd, okay? First chapter, let us review. It means we have to do the revision of whatever you have studied in class 1st, 2nd and in your previous classes, right? So let's start with question number 19. Do the following addition. A, B, C, D. I have shown you how to do this question. So let's start with question number 19. Do the following addition. So start with A. H 100 tens months. We have to add them. Okay. 6 plus 3 is 6, 7, 8, 9. 6, 3 kar diya na. 7, 8, 9. What should we write there? 9. Now 5 plus 2. 5, 2. 5, 6, 7. The answer is 79. In question number B, 2, 7 plus 2. 7, 8, 9. 7, 2 karna hai, 8, 9. In question, in this 2, 6 plus 2. 2 plus 6. 2, 4, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So answer is 89. Okay? In this question, 8 plus 4. 1, 2, 3, 4. 8, 9, 10, 11, 12. So we write 2 there and 1 over 1 tens. Hum ten, jo 1 hai iska 12 hai. So when we all know that 12 jo aa jata hai, wo kiski value jati hai? Tens ki. Kyunki ye 2 digit number hai. Kya hai? 2 digit number. So we carry 1 over there. So 5, 6, sorry, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okay? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So answer is 1, 2, 2. Okay, got it? Start with the 20 question. Write the correct number in the box. Okay, so in this, A 744 plus 32 minus 29. So what you have to do, you have to plus 744 plus 32, then what the answer, jo bhi in dono ko plus karke jo answer aayega usse aapko 22 ko minus karna hai. You have to do all those things as in the all these question B, C, D, E, D, E. I have shown you how to do it. So let's start with question number 20. Write the correct number in each box. Okay? Write the correct number in each box. 774. So we have to plus it, then minus with it. So 744. Right? Plus 34. First we do both these, then we add with the answer of this with minus this with this. So, 4 plus 4, 8. 1, 2, 3, 4. 4, 5, 6, 7, 8. Then 4 plus 3, 4, 5, 6, 7. Then 7, 7. The answer is 7, 7, 8 minus 29, right? So, 7, 7, 8 minus 29. So you got it, 8 is lesser than 9. अब जो 8 है वो 9 से छोटा है. तो we should carry 1 from this. हम जैसे आपने class 2nd में किया होगा कि we should 1 carry from this. So it should be 18. तो ये जो 8 है ये क्या हो जाएगा? 18 हो जाएगा. क्या हो जाएगा? 18. और 7 जो है क्या हो जाएगा? 6. तो 18 minus 9. अगर 18 में से 9 गए तो कितने बचे? Okay? 18 में से 9 बचे कितने गए? 9. एंड 6 में से 2 गए. 6 में से अगर 2 सीधे गए कितने बचे? 4. एंड 7 का 7. तो आंसर है 740. सेम इन दिस फर्स्ट वी ऐड बोथ ऑफ देम देन द आंसर शुड बी डिडक्ट बाय दिस. 3 3 4. 3 4 4 minus 4 4.
8, 4 plus 4, 8, 3 का 3. So now we have to do 3 8 8 minus 128, right? 8 minus 8, 8 में से अगर आपने कोई 8 चीजें खरीदी और 8 किसी और को दे दी तो आपके पास कितनी बची? 0. So write down there 0. 8 में से अगर आपने 2 चीजें किसी और को दे दी तो आपके पास कितनी बची? 6, right? और 3 में से अगर आपने 1 चीज किसी को दे दी तो आपके पास बची 2. So the answer should be 2 6 0. क्वेश्चन नंबर 21, व्हाट शुड बी एडेड टू 500 टू गेट 915? कि ऐसा आप क्या, इट इज़ अ वर्ड प्रॉब्लम, ये एक वर्ड प्रॉब्लम है. यू हैव ऑलरेडी डन मैनी ऑफ द वर्ड प्रॉब्लम्स इन योर क्लास फर्स्ट सेकेंड, ओके, और इट्स रिलेटेड टू एडिशन, राइट? एडिशन में आपने सेकेंड क्लास में, फर्स्ट क्लास में जो वर्ड प्रॉब्लम की उसी तरह की वर्ड प्रॉब्लम है. व्हाट शुड बी एडेड, कि 500 में ऐसा क्या ऐड किया जाए कि 915 आ जाए, राइट? सो फॉर एग्जाम्पल, जैसे शॉर्ट एग्जाम्पल आई एम गिविंग टू यू, जैसे अगर आपके पास 5 चॉकलेट्स हैं और आपको टोटल 10 चॉकलेट्स चाहिए, तो आप 5 में कितनी और आपको चॉकलेट खरीदनी पड़ेंगी जिससे आपकी टोटल 10 चॉकलेट हो जाए. तो आप क्या करोगे? 10 माइनस 5, तो यू गॉट द आंसर 5. सो आई विल एक्सप्लेन यू हाउ टू डू दिस 21 क्वेश्चन. क्वेश्चन नंबर 21, व्हाट शुड बी एडेड टू 500 टू गेट 915? वी हैव अ क्वेश्चन दैट कि हम अगर 500 में ऐसा क्या ऐड करें कि हमारा जो आंसर आए वो क्या है? 915. क्वेश्चन नंबर 21 इज अ वर्ड प्रॉब्लम. ये कह रही है कि हम 500 में ऐसा क्या ऐड करें जिससे हमें 915 मिले. सो इट्स बेसिकली इज फॉर फाइंड आउट दिस वन यू हैव टू, अगर आपको कैसे क्या प्लस करो नहीं आए, तो बेसिकली व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू डू 915 माइनस 500, राइट? अगर मैं कहूँ कि आप 4 में ऐसा क्या ऐड करें कि 8 आ जाए, तो अगर हम 4 माइनस करेंगे तो 4 आएगा, राइट? 4 प्लस 4 क्या होता है? 8. वी गॉट इट, 4 में 4 ऐड करेंगे तभी 8 आता है. सेम एज इफ यू माइनस 500 फ्रॉम 915, सो वी गॉट दिस आंसर, राइट? वी गॉट दिस आंसर. सो 915 माइनस 500, 5 में से 0 कटे कितने बचे? 5. 1 में से 0 गया कितना बचा? 1. 9 में से 5 गया कितने बचे? 4. ओके, आंसर शुड बी 1450. अगर हम 500 में 415 प्लस करेंगे, तो ऐड करेंगे, तो हमारा आंसर होगा 915. सो द आंसर शुड बी 415, ठीक है ना? यू कैन ऐड दिस एंड चेक इट आउट कि दिस इज राइट और रॉन्ग. ओके, सेम एज गो टू द 21 क्वेश्चन. सेम एज वी हैव डन इन एडिशन, वी हैव जस्ट, यू हैव डन इन प्रीवियस योर फर्स्ट सेकेंड क्लास, सेम जस्ट लाइक एडिशन, देयर इज अ सप्रेशन ऑल्सो, वर्ड प्रॉब्लम ऑफ सप्रेक्शन ऑल्सो इन योर क्लासेस. सो इट्स जस्ट लाइक दैट, वॉट विल बी सप्रेक्टेड फ्रॉम 900 टू गेट 499? 900 में ऐसा क्या माइनस करेंगे हम, क्या ऐसा काट चीज़ें माइनस करेंगे कि हमारे पास जो वैल्यू आए वो क्या है? 499 आए, राइट? सो जस्ट लाइक इफ यू हैव 9 चॉकलेट्स, है ना, एंड यू हैव गिवन 4 चॉकलेट्स टू पीपल, तो हाउ मेनी चॉकलेट्स लेफ्ट फॉर यू? सो द आंसर शुड बी दैट. सो आई विल शो यू हाउ टू सॉल्व दिस. बट लेट्स स्टार्ट विद क्वेश्चन नंबर 22. What should be subtracted from 900 to get 499? यानी 900 में से ऐसा क्या हम माइनस करें कि हमारा जो आंसर हो क्या है? 499. So for this, we have to do 900. For finding out this one, we have to do 900 minus 499. और 0 में से 9 नहीं जाता है, सो वी हैव विल कैरी, दिस शुड बी 8, ओके, दिस शुड बी 10 एंड दिस शुड बी 10, सॉरी, देन वी हैव टू मेक दिस वन, सो दिस शुड बी 10 एंड दिस शुड बी 9. अब ये क्या था? 9 था, 9 में से हमने 1 कैरी लिया, यहाँ कितना है? 10. फिर 10 में से हमने 1 कैरी लिया, यहाँ हुआ 10, तो यहाँ क्या हुआ था?
9. Got it? So yes, 10 is in 9 gaya kitna bacha? 1. 9 is in 9 gaya kitna bacha? 0. And 8 is in 4 gaya, how much left? 4. So the answer is 401. If we minus 401 from 900, so the answer should be 499, right? 9, 9, 4. The answer should be 499. So the answer of this question is 401. ये अगर हम 900 में से 401 minus करेंगे, तभी हमारे पास 499 आएगा. This is another word problem related to the subtraction only. There are 846 student. आपकी स्कूल में 846 student है जिनमें से 499 जो है वो लड़के हैं, वो बॉयज़ हैं. तो कितनी लड़कियां आपकी स्कूल में होंगी? अगर आपकी क्लास में 10 बच्चे हैं, ठीक है, आप उनमें से जो 6 बच्चे हैं वो लड़के हैं, तो बाकी की जो बच्चे हैं वो तो लड़के ही होंगी ना. सो बाकी के जो 10 में से 6 अगर लड़के हैं तो कितनी लड़कियाँ बची? 4 ना. तो जस्ट वी हैव टू माइनस 846, वी हैव टू माइनस 499 फ्रॉम 846, राइट? टू बी गॉट द आंसर. आई विल टू शो यू हाउ टू सॉल्व इट. सो लेट्स स्टार्ट विद क्वेश्चन नंबर 23. देयर आर 486 स्टूडेंट. कितने स्टूडेंट है एक स्कूल में? 486 स्टूडेंट है. उनमें से 499 जो क्या है? बॉयज है. उनमें से टोटल जो स्टूडेंट्स हैं वो हैं 846. उनमें से जो बॉयज हैं वो कितने हैं? 499. हाउ मेनी बॉयज आर देयर? 499 बॉयज हैं, राइट? सो द क्वेश्चन इज अबाउट हाउ मेनी गर्ल्स आर देयर. जो गर्ल्स हैं वो कितनी है? द क्वेश्चन इज अबाउट जो गर्ल्स हैं वो कितनी है. सो फॉर दिस वी हैव टू डू 846. पूरी स्कूल में जो टोटल बच्चे हैं उनमें से हम क्या करेंगे? माइनस करेंगे बॉयज की पॉपुलेशन, माइनस करेंगे जो बॉयज हैं टोटल उन्हें माइनस करेंगे. तो वी गॉट कि हाउ मेनी गर्ल्स इन स्कूल आर देयर. सो 6 कांट बी, 6 में से आप 9 नहीं काट सकते बिकॉज 9 इज अ लार्जर नंबर देन 6. तो वी हैव टू कैरी दिस, तो इट विल बी 16. 16 माइनस 9, इफ वी माइनस 16 फ्रॉम 9, तो व्हाट शुड बी द आंसर इज 7. Got it? 3. If we can't minus 3, we can't minus 9 from 3 because 3 is a small number. So we just carry 1. So we carry 1 and over there 7 is there. Left. 13 minus 9. If we minus 39 from 13, how much is left? How much is left? 4. Got it? 7 minus 4 is 3. The answer is 347. 347 is the answer. Okay? So, start with 24 question. Shade half of each figure with pencil. You have to shade half of each figure. You have to shade half of each figure with pencil. आपको जो ये हर एक जो शेड है, ये जो शेप है, उसको ऐसा करना है कि उसका जो हाफ है, ये जो वन एंड हाफ जो लिखा हुआ है ना यहाँ पे, वन एंड हाफ, इसका मतलब होता है आधा, राइट? सो इफ देयर आर 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 का हाफ क्या होता है? 3. तो यू हैव टू शेड 3 बॉक्सेस. आपको क्या करना है? 3 बॉक्सेस को क्या करना है? शेड करना है, राइट? सेम इन द क्वेश्चन नंबर सेकंड, हाफ, देयर माय हाउ मेनी बॉक्सेस? 1, 2, 3, 4. तो यू हैव टू शेड हाफ, राइट? यू हैव टू शेड 2. Got it? Same in the figure C, there are 4 triangles, so you have to shade 2 triangles so that it would be the half. Got it? In this, the 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, there are 10 boxes. So you have to shade 5 boxes because how? Because the 10 box ka aadha kitna hota hai? 10 box का आधा कितना होता है? 5. सेम, राइट? तो इसलिए आपने 5 बॉक्स को शेड किया. ये सर्किल है, इसको आधे, दो को हाफ हाफ में बांट दे, राइट? तो यू हैव टू शेड 1 ऑफ दिस.
Got it? In this, you have to circle again 2 because 4 blocks are 1, 2, 3, 4 blocks are there, so you have to shade half. Right? Got it? I hope you love it to do this questions. Right? And the shade part is everyone's favorite. Oh my god, we have to do the shading, right? So let's end with this and we meet in next class. Bye bye. Stay safe, stay home, be happy, and don't forget to study.